आज से तो वीडियो को लाइक करना। चलो आई शाबाश। बाबू नीचे क्यों बैठे हो आप? अपने कपड़े गंदे हो जाएंगे, ऊपर आओ। और लव मैरिज को सारे घर वाले मान जाएं, लेकिन माँ नहीं माने तो फिर लड़की को डेटॉल से नहला दो, क्योंकि मामा ने सिर्फ डेटॉल का धुला। मैं तुम्हारे हाथ चूमना चाहता हूँ, जो इतना अच्छा खाना बनाया है। एक बार सबको दिखाओ। मुझे एक बात कहनी है जी। मुझे किसी ने यहाँ पे नेवला बोला। किसने पहचाना इनको? कौन था? अरे मूर्ख चप्पल चुराता है, मैं तुझे श्राप देता हूँ। बाबा जी रुको, पहले मुझे गिलास ले आने दो। अरे बेवड़े, मैं शराब की बात कर रहा हूँ ना कि शराब की। बचा लिया या काटे हैं गुरुदेव? अरे इच्छाधारी नागा हेन को हुआ है।